बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हेल्थ वाइज में आप सबको खुश आमदीद। दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद इमरान और आज की इस वीडियो में मैं आपको एक यूनानी मेडिसन लहू के सपिस्ता के बारे में रिव्यू देने जा रहा हूं। दोस्तों, ये हमदर्द कंपनी की प्रोडक्ट है और इसे करशी कंपनी भी तैयार करती है। इसके अलावा और भी बहुत सी कंपनियां जो कि हर्बल मेडिसन तैयार करती हैं इस नुस्खा को तैयार करती हैं, लेकिन हमदर्द कंपनी जैसा कि आप जानते हैं पाकिस्तान की बहुत ही अच्छी और पाकिस्तान के लिए वक्फ की गई हर्बल मेडिसन तैयार करने वाली कंपनी है। इसके यूज़र्स की अगर बात की जाए तो ये नज़ला ज़ुकाम और खांसी में बहुत ही मुफीद है। इसे आप हर किस्म की खांसी के लिए यूज़ कर सकते हैं। आपको चाहे बलगमी खांसी हो या खुश्क खांसी हो, आप इसे यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा अगर गले की ख़राबी हो तो उसके लिए आप इसे यूज़ कर सकते हैं। अगर आवाज़ बैठ गई हो तो उसके लिए भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। इसके इंग्रेडिएंट्स की बात की जाए तो इसके अंदर मौजूद तमाम इंग्रेडिएंट्स नेचुरल और हर्बल हैं। ये तमाम इंग्रेडिएंट्स नज़ला ज़ुकाम और खांसी में बहुत ही इफ़ेक्टिव हैं। अब बात करते हैं इसकी डोज़ की, तो इसकी डोज़ आधी से 1 चम्मच आपने तकरीबन 1 कप अर्क गाओ ज़बान में मिलाकर इसे थोड़ा सा जोश दे लेना है और इसे आप सुबह शाम इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप इसे इस तरह इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो इसकी आप 1 चम्मच दिन में 3 मरतबा इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपके माइंड में इसके बारे में कोई क्वेश्चन आ रहा हो तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं, और अगर किसी दूसरी एलोपैथिक या हर्बल मेडिसन के बारे में जानना चाहते हों तो उसका भी कमेंट सेक्शन में मुझे बता दें। अगली वीडियो आने तक अल्लाह हाफिज़।